अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि हमने आपको बोला था बकरा ईद के बाद बहुत इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी हम ऑफर लेके आएंगे और हमें अभी मौका मिला है देश आज़ादी का। जैसे आप 15 अगस्त है कल, तो हमने इसके लिए स्पेशल ऑफर रखा है इंडिपेंडेंस डे के लिए। ये 3 बकरियां है भाई हमारे पास और तीनों ने एक एक बार बच्चा दे चुकी है, जो अभी 4 दांत पे है। जस्ट तीनों ने 4 दांत की है अभी तीसरा चौथा। और माशाल्लाह भाई तीनों बकरी गाभन है। वो एक बकरी आप देख रहे हो 3.5 महीना गाभन है और ये 2-2.5 महीना गाभन है भाई, ये 2 बकरी। और ये प्योर पिंक स्किन में बकरी है, फुल वाइट में है, प्योर सोजत में है। और हमारा पतीला भी आपने शायद पहले भी इससे पहले वीडियो देखा होगा, वो नस्ल का भाई माशाल्लाह, उससे ये हमारी बकरी क्रॉस हुई है। और इंशाल्लाह स्पेशल ऑफर में हम 75,000 में तीनों बकरी आपको दे देंगे।